أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مننا على وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم. ونصرناهم فكانوا هم الغالبين. وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم. ولقد مننا ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم. ونصرناهم فكانوا هم وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم. وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون. إنا كذلك نجزي المحسنين. وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون. إنهما من عبادنا المؤمنين.
صدق الله العظيم. سورة الصافات کی آیات 114 سے 122 تک پڑھی گئی، ترجمہ ہے: اور ہم نے احسان کیا موسیٰ اور ہارون پر، اور بچا دیا ہم نے ان کو اور ان کی قوم کو اس بڑی گھبراہٹ سے، اور ان کی ہم نے مدد کی تو رہے وہی غالب، اور ہم نے دی ان کو کتاب واضح، اور بجھائی ان کو اور سجھائی ان کو سیدھی راہ، اور باقی رکھا ان پر پچھلے لوگوں میں کہ سلام ہے موسیٰ اور ہارون پر، ہم یوں دیتے ہیں بدلہ نیکی کرنے والوں کو، تحقیق وہ دونوں ہیں ہمارے ایماندار بندوں میں. اور ہم نے موسیٰ اور ہارون علیہ السلام پر بھی احسان کیا کہ ان کو نبوت اور دیگر کمالات عطا فرمائے، اور ہم نے ان دونوں کو اور ان کی قوم یعنی بنی اسرائیل کو بڑے غم سے یعنی فرعون کی جانب سے پہنچائی جانے والی تکالیف سے نجات دی، اور ہم نے ان سب کو فرعون کے مقابلے میں مدد کی تو آخر میں یہی لوگ غالب آ گئے کہ فرعون کو غرق کر دیا گیا اور یہ صاحب حکومت ہو گئے. اور ہم نے فرعون کے غرق ہونے کے بعد ان دونوں صاحبوں کو یعنی موسیٰ علیہ السلام کو اور ہارون علیہ السلام کو واضح کتاب دی، مراد تورات ہے کہ اس میں احکام واضح طور پر مذکور تھے، اور ہم نے ان کو سیدھے راستے پر قائم رکھا جس کا اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ انہیں نبی معصوم بنایا. اور ہم نے ان دونوں کے لیے پیچھے آنے والے لوگوں میں مدت ہائے دراز کے لیے یہ بات رہنے دی کہ موسیٰ اور ہارون علیہ السلام پر سلام ہو، چنانچہ دونوں حضرات کے ناموں کے ساتھ آج تک علیہ السلام کہا جاتا ہے. ہم مخلصین کو ایسا ہی صلہ دیا کرتے ہیں کہ ان کو ثنا اور دعا کا مستحق بنا دیتے ہیں، بے شک وہ دونوں ہمارے کامل ایماندار بندوں میں سے تھے. ان آیتوں میں تیسرا واقعہ حضرت موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کا بیان کیا گیا ہے. یہ واقعہ متعدد مقامات پر تفصیل کے ساتھ گزر چکا ہے، یہاں اس کی طرف صرف اشارہ کیا گیا ہے، اور اسے ذکر کرنے سے اصل مقصود یہ بتانا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے مخلص اور اطاعت شعار بندوں کی کس طرح مدد فرماتے ہیں اور انہیں کیسے کیسے انعامات سے نوازتے ہیں. چنانچہ یہاں حضرت موسیٰ اور ہارون علیہ السلام پر اپنے انعامات کا تذکرہ فرمایا ہے. انعامات کی بھی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک مثبت انعامات یعنی فائدے پہنچانا، وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَى مُوسَى وَحَارُونَ میں اسی قسم کے انعامات کی طرف اشارہ ہے. دوسرے منفی انعامات یعنی نقصان سے بچانا. اگلی آیات میں اسی قسم کی تفصیل ہے. آیات کا مفہوم اور خلاصہ تفسیر سے واضح ہو جاتا ہے. سورہ صافات کی آیتوں میں یہ جو سلسلہ چل رہا ہے پیغمبروں کے واقعات کا سلسلہ ہے. ابتدا میں سب سے پہلے نوح علیہ السلام کے واقعات کا کی طرف اشارہ کیا گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو کس طرح سے برگزیدہ کیا اور ان کو ایمان پر اور دعوت پر ثابت قدم رہنے کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے کامیابی سے سرفراز کیا. 950 سال قوم کو اللہ کی طرف بلاتے رہے، مسلسل قوم نافرمانی کرتی رہی، جس کے نتیجے میں جب حجت قائم ہو گئی تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے نوح علیہ السلام نے کشتی بنائی، اور پھر اللہ تعالیٰ سے خود نوح علیہ السلام نے ہی دعا کی کہ اے اللہ، آپ کی زمین پر کافروں میں سے آپ کسی ایک کو بھی نہ چھوڑیے. چنانچہ نوح علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی اور طوفان آیا. طوفان کے نتیجے میں ساری انسانیت غرق کر دی گئی، صرف نوح علیہ السلام اور ان کے اوپر ایمان لانے والے اہل ایمان کشتی میں جو سوار کر لیے گئے تھے وہ بچے اور باقی رہ گئے. گزشتہ آیات میں اس کی وضاحت ہو چکی ہے کہ اس کے بعد جو دنیا قائم ہوئی تو نوح علیہ السلام اور ان کی اولاد سے قائم ہوئی. اس کی وضاحت سنائی جا چکی ہے کہ اگرچہ نوح علیہ السلام کی کشتی میں قریب قریب 70 مسلمان تھے، لیکن بعد میں بسنے والی دنیا وہ صرف نوح علیہ السلام اور ان کے بیٹوں کی اولادوں سے بتائی گئی. نوح علیہ السلام کے بیٹوں کے نام، ایک کا نام حام تھا اور ایک کا نام سام تھا. ان دونوں بیٹوں سے دنیا میں ان کی اولادیں ہی بسی، عرب کے ممالک میں، افریقہ کے ممالک میں، ایشیا کے ممالک میں ان کی اولادوں کو اللہ تعالیٰ نے آباد کیا.
तो सूरह साफात की इससे पिछली वाली आयात में उसी का तज़किरा था कि हमने नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में बरकत दी और उसी से दुनिया को फिर से फैलाया। उसके बाद जो दूसरे पैगंबर का तज़किरा किया गया वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की भी तफसीलात सामने आ चुकी हैं, और ये बात भी जहन में रहनी चाहिए कि कुरान मजीद में मुख्तलिफ पैगंबरों के वाकयात मुख्तलिफ सूरतों में जगह जगह थोड़े थोड़े हैं लेकिन बिखरे हुए। कोई भी वाकया किसी भी पैगंबर का पूरी एक कहानी के तौर पर, एक वाक्य के तौर पर सिलसिलावार जैसा होता है वैसा कुरान में जिक्र नहीं किया गया है। सिर्फ यूसुफ अलैहिस्सलाम का तज़किरा पूरा तसलसल के साथ हमको सूरह यूसुफ में मिलता है। बाकी तमाम पैगंबरों के वाकयात अलग अलग मुकामात पर अलग अलग अंदाज में बयान किए गए। तो यहाँ पर भी नूह अलैहिस्सलाम के औलादों से दुनिया के बसाए जाने का एक वाकया इससे पहले भी आया, और दूसरा वाकया इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वो खास वाकया है जिसमें उन्होंने अपने साहिबजादे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी अल्लाह के हुजूर में पेश की थी। उसको अल्लाह ताला ने खास अंदाज में बयान किया कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी जिंदगी तमाम अपने बाप को, अपनी कौम को और अपने वक्त के बादशाह को एक अल्लाह की इबादत करने की दावत देते रहे। अब ये वाकयात भी हमको सूरह बकरा से लेकर आखिरी सूरतों तक मुख्तलिफ मुकामात पर मिलते हैं। कहीं नमरूद से बातचीत करने का तज़किरा मिलता है, कहीं कौम को बुतपरस्ती से बाज रहने की तलकीन करने का तज़किरा मिलता है, कहीं कौम को मुखातिब करके चांद सूरज और सितारों को अपना खुदा कहकर फिर उसके डूब जाने के बाद उसकी खुदाई का इनकार करके अपने वाहिद खुदा को जो एक है और दुनिया तमाम का मालिक है, जमीन और आसमानों का पैदा करने वाला है, उसको अपना खुदा मानकर उसकी तरफ मुतवज्जे हो जाने का तज़किरा हमको मिलता है। फिर कहीं पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की हिजरत का तज़किरा मिलता है। इस तरह से इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वाकयात मुख्तलिफ सूरतों में हमको अलग अलग मिलते हैं। सूरह साफात में वो खास वाक्य का तज़किरा है जो गुज़िश्ता इतवार को गुजर चुका, जिसमें इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वो ज़माना जबकि उन्होंने अपनी कौम को हर तरह से बुत परस्ती से, सितारा परस्ती से, चांद परस्ती से, सूरज परस्ती से इनकार करने के लिए कहा और उनको याद दिलाया कि तुम्हारा खुदा और माबूद सिर्फ एक हो सकता है जो जमीन और आसमान का पैदा करने वाला है, तुम्हारा पैदा करने वाला है, तुम्हारे बाप दादा का पैदा करने वाला है, चांद और सूरज का निज़ाम चलाने वाला है, सूरज को मशरिक से निकालने वाला और मगरिब में गुरूब करने वाला है, मौत और हयात का मालिक है। ये सारे वाकयात पूरे होने के बाद जब कौम को एक मरतबे मेले में जाने का वक्त आया और कौम ने कहा कि इब्राहिम तुम भी हमारे साथ चलो, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आसमान की तरफ नज़र उठाई और कहा कि मैं बीमार हूँ, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मैं तुम्हारे साथ नहीं आ सकता। तो कौम ने समझा कि वाकई इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सेहत ठीक ना होगी, वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को छोड़कर मेले में चले गए। जब कौम जा चुकी तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनके बुत कदे में घुसे और एक हथौड़ा लिया, फिर वहाँ जितने बुत रखे हुए थे सबको मार मार के तोड़ डाला, किसी का हाथ, किसी का पैर, किसी का सर तोड़कर एक बड़ा बुत जो बैठा हुआ था उस कुल्हाड़े को एक रस्सी से बांधा और उस बड़े बुत के गले में डाल दिया। उसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम चले गए। जब कौम वापस आई तो देखा कि सारे बुत टूटे पड़े हुए हैं, तो आपस में हंगामा हुआ, भागदौड़ मची और लोग एक दूसरे को पुकारने लगे, पूछने लगे कि ये काम किसने किया है। लोगों ने कहा कि वो जो नौजवान है इब्राहिम जिसका नाम है, वो अक्सर हमारे बुतों की बुराई बयान करता था, ये उसी का काम हो सकता है। कहा गया कि इब्राहिम को पकड़ के लाओ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पकड़ के लाया गया और पूछा गया कि किसने तोड़ा, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझसे क्या पूछते हो, ये तो तुम्हारे खुदा है, ये तुम्हारी बिगड़ी बनाने वाले हैं, ये तुम्हारी दुआएं सुनने वाले हैं, नज़्र व नियाज़ पूरी करने वाले हैं, इनसे पूछो ये खुद बता देंगे। उस वक्त कौम ने कहा कि ये कैसे बता सकते हैं, ये तो बात भी नहीं कर सकते। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब उनसे पूछा कि ये बात नहीं कर सकते तो फिर तुम उनकी इबादत क्यों करते, जब ये खुद अपने अच्छे और बुरे के मालिक नहीं, अपनी हिफाजत ये खुद नहीं कर सकते तो तुम्हारी हिफाजत क्या करेंगे। ये बात उनके लिए बड़ी नागवार गुजरी और उन्होंने सब मिलकर बादशाह को सिला की और बादशाह की सपोर्ट से इन्होंने एक आग तैयार की और कहा कि अपने माबूदों की मदद करो और इब्राहिम को आग में डालो।
ये वाकया भी सूरह इब्राहिम में हमको मिलता है, सूरह अंबिया में हमको मिलता है। इस वाकये के पूरा होने के बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने देखा कि अब कौम हमारी कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं है, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम वहां से निकले और वहां से उन्होंने इराक से निकलकर मिस्र की तरफ सफर किया। मिस्र से होते हुए शाम पहुंचे। जब ये मिस्र से होकर शाम की तरफ पहुंचे तो अपनी बीवी हजरत सारा को लेकर निकले थे। बादशाह मिस्र ने हजरत सारा की खिदमत के लिए अपनी एक बेटी को तोहफे में दे दिया कि ये तुम्हारी खिदमत करेंगी, और उन्हीं का नाम हजरत हाजिरा था। फिर हजरत सारा ने हजरत हाजिरा को इब्राहिम अलैहिस्सलाम को तोहफे में दे दिया और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उनसे निकाह कर लिया। उसके बाद जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उम्र काफी हो गई और उन्होंने देखा कि इतनी उम्र के हो जाने के बाद तौहीद की दावत कोई कबूल करने वाला नहीं है, और अल्लाह का नाम और उसका पैगाम बुलंद करने के लिए और तबलीग के काम को आगे बढ़ाने के लिए कोई सपोर्ट की जरूरत है, अगर मुझे कोई औलाद हो तो ये बड़ा अच्छा है। उस वक्त इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कोई औलाद नहीं थी। हजरत सारा ने भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कहा था कि आप अल्लाह के पैगंबर हैं, खलीलुल्लाह हैं, अल्लाह आपकी दुआओं को सुनता है, क्यों नहीं आप अल्लाह से दुआ करते हैं कि हमें औलाद हो जाए। चुनांचे इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने औलाद के लिए दुआ की। यहाँ से सूरह साफ़ात की आयात का सिलसिला शुरू होता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि ऐ अल्लाह मुझे एक नेक और सालेह लड़का अता फरमा। तो अल्लाह ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को खुशखबरी दी, एक बुर्दबार लड़के, एक गुलामुन हलीम की खुशखबरी दी। हलीम का मतलब भी समझाया गया कि बर्दाश्त करने वाला, और मुसीबतों को, परेशानियों को, आजमाइशों को, तकलीफ को, दर्द को सहने वाला। इस्माइल अलैहिस्सलाम की खुसूसियत बयान की गई। चुनांचे हजरत हाजरा हमल से हुई और उसके बाद उनको इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हुए। हजरत सारा अगरचे के औलाद की दुआ के लिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कह रही थी, लेकिन अल्लाह की करनी है कि हजरत सारा के बजाय औलाद हजरत हाजरा को हुई। तो हजरत सारा को के दिल में हसद पैदा हुआ और उन्होंने मुतालबा शुरू किया कि आप अपनी इस बीवी और बच्चे को ले जाकर कहीं दूर छोड़ दें। चुनांचे अल्लाह के हुक्म से और उसकी मशीयत से इब्राहिम अलैहिस्सलाम हजरत हाजिरा और इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेकर मक्के की उस वादी में लाकर छोड़ देते हैं जो आज काबातुल्लाह होने की वजह से दुनिया में जानी पहचानी जाती है। यहाँ पर छोड़ने का वाकया सूरह इब्राहिम में बयान किया गया और इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बीवी बच्चे को छोड़ दिए और उनके साथ एक खजूर की थैली, एक पानी का मिश्कीज़ा साथ में दे दिया और छोड़कर जाने लगे। जब जाने लगे तो हजरत हाजरा ने पूछा कि आप हमें छोड़कर कहाँ जा रहे हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म को पूरा करने के लिए इतने तैयार, इतने हमतन रहा करते थे कि किसी चीज़ की मुदाखलत को बर्दाश्त नहीं करते थे। जब बीवी ने पूछा कि कहाँ जा रहे हैं हमें छोड़कर, तो कुछ जवाब नहीं दिया, चले जा रहे हैं। बारहा हजरत हाजरा ने पूछा, फिर उनको ख्याल आया कि अल्लाह के पैगंबर हैं, बगैर अल्लाह के हुक्म के कोई काम नहीं करते। उन्होंने खुद पूछा कि क्या अल्लाह का हुक्म यही है कि आप हमें छोड़कर चले जाएं? तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि हाँ, अल्लाह का हुक्म यही है, और छोड़कर जाने लगे। जब बीवी बच्चे से बहुत दूर हो गए, नजरों से ओझल हो गए, तो वहां जाकर अल्लाह ताला से दुआ की कि अल्लाह मैं अपने बीवी और बच्चे को आपके बैत मुहर्रम यानी काबे के करीब छोड़कर जा रहा, ताकि ये यहाँ नमाज कायम करें, इनको बुतों की गंदगी से और शिर्क से आप पाक और साफ रखिए, लोगों के दिलों में इनके ताल्लुक से मोहब्बत पैदा कीजिए और फलों से इनको रिज़्क़ अता फरमाइए। ये दुआ करके इब्राहिम अलैहिस्सलाम चले गए। फिर इसके बाद एक अरसा गुजरा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब आए अपने बीवी बच्चे की खैर खैरियत देने के लिए, तो उस वक्त ये लड़का 9 साल की उम्र या 13 साल की उम्र को पहुंच चुका था, जिसको कुरान मजीद ने कहा कि फलम्मा बलग माहु सया, जब वो बच्चा अपने बाप के साथ चलने फिरने के काबिल हो गए। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब यहाँ आकर रहने लगे तो ख्वाब में देखा कि वो अपने बेटे को अल्लाह के लिए ज़ुबह कर रहे हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने 3 रात मुसलसल ये ख्वाब देखा। उसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ये महसूस हुआ कि ये अल्लाह का हुक्म है। चुनांचे अपने बेटे को बुलाया और पूछने लगा कि ऐ बेटा, मैं ख्वाब में देख रहा हूँ कि तुझे ज़ुबह कर रहा हूँ, बता तेरी क्या राय है। तो इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि अब्बा जान, आपको काम कर गुजरी है जिसका आपको अल्लाह ने हुक्म दिया है।
इसके बाद बाप और बेटे ने अल्लाह के हुक्म के आगे अपना सरे तस्लीम खम किया। दोनों निकलकर कुर्बान गाह मीना के मैदान की तरफ जाने लगे। रास्ते में शैतान इबलीस ने उनको बहकाने की कोशिश की। बाप और बेटे ने कंकरियां मार कर उसको दूर किया। उसके बाद जाकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को पेशानी के बल लिटाया और उनके गले पर छुरी फेरने लगे। वापसी की तफसीलात मुख्तलिफ अंदाज में लिखी हुई हैं। कहीं लिखा है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़बह करने के लिए चले तो इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि अब्बा जान, आप बाप है मैं बेटा हूँ, अल्लाह का हुक्म पूरा करना है, आपकी शफ़क़त पिदरी बाप की मोहब्बत कहीं दरमियान में आड़ी ना आ जाए जिसकी वजह से आप मुझे ज़बह न कर सकें, इसलिए बेहतर है कि आप अपनी आंखों पर पट्टी बांध लीजिए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी आंखों पर पट्टी बांध ली और इस्माइल अलैहिस्सलाम को पेशानी के बल लिटाया और उनको ज़बह करने लगे। यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि फलम्मा अस्लमा वतल्लहु लिलजबीन, दोनों ने अल्लाह के इस हुक्म को कबूल किया और बाप ने बेटे को पेशानी के बल लिटा दिया। वनादैनाहु अय्या इब्राहिम, फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने खुद इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आवाज दी। قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين, ऐ इब्राहिम हमने सिर्फ ख्वाब तुमको दिखाया और तुमने ख्वाब को सच्चा कर दिया। وفديناه بذبح عظيم, फिर हमने इस्माइल अलैहिस्सलाम के फिदिये में उनके बदले में एक ज़िबह अज़ीम रवाना किया। और उसकी तफसीलात ये बताई गई कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ कि वो जन्नत का एक मेंढा लेकर फौरी वहां पहुंचे, इस्माइल अलैहिस्सलाम को हटाएं और उनकी जगह उस मेंढे को रख दें। चुनांचे जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म की तामील की। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब छुरी फेरी गला कट गया और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने समझा कि मैंने अपने बेटे को अल्लाह के लिए कुर्बान कर दिया। जब आंखों से पट्टी खोली तो देखा कि बेटा बाजू खड़ा है और मेंढा तड़प रहा है। इसको अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमने ज़िबह अज़ीम के जरिए से एक फिदिया दिया और इसको आने वाली नस्लों के लिए हमने एक यादगार बना दिया। सलाम हो इब्राहिम अलैहिस्सलाम। ये आयात के अंदर एक खास जुमला अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि वतरकना अलैहि फिल आखिरीन, बाद में आने वालों के लिए हमने इसको एक यादगार बना दिया। यही अंदाज यहाँ पर मूसा और हारून अलैहिस्सलाम के तस्करे में भी बयान किया गया। अब जो तीसरा वाकया जिसके इशारे यहाँ दिए गए हैं, कोई तफसीली वाकया यहाँ नहीं है लेकिन इन इशारों के पीछे बड़ी तफसीलात है। अब यहाँ से मूसा और हारून अलैहिस्सलाम का तस्करा शुरू हो रहा है। वलकद मनन्ना अला मूसा व हारून, इसी तरह हमने मूसा और हारून अलैहिस्सलाम पर भी अपना इनाम किया। मन्ना का लफ्ज अरबी में कहा जाता है एहसान करने, इसी से लफ्ज बनता है मन्नान, एहसान करने वाला, एहसान जताने वाला। मन्नान कहते हैं एहसान जताने वाले, और एहसान जताने का हक सिर्फ अल्लाह ताला को है, इसीलिए ये अल्लाह की खास सिफत है। बात सिफात अल्लाह ताला की ऐसी हैं जो सिर्फ उसकी जात के लिए खास है, जैसे रब है। रब ऐसी सिफत है जो किसी और के साथ शेयर नहीं की जा सकती, मिला नहीं जा सकता। इसी तरह रहमान है, रहमान भी खास अल्लाह की जात के साथ मखसूस है, किसी और के साथ उसको मिलाया नहीं जा सकता, शेयर नहीं किया जा सकता। इसलिए अगर किसी का नाम रहमान है तो अब्दुल रहमान कहना चाहिए, रब है तो अब्दुल रब कहना चाहिए, मन्नान है तो अब्दुल मन्नान कहना चाहिए, क्योंकि ये वो सिफात हैं जो अल्लाह की जात के साथ खास है। इसके बरक्स कुछ सिफात ऐसी हैं जो अल्लाह की जात के अंदर भी है और उसका कुछ ना कुछ हिस्सा बंदों के अंदर भी पाया जाता है, जैसे रहीम है। रहमान और रहीम में फर्क यह है कि रहमान अल्लाह की खास सिफत है, सबसे ज्यादा रहम करने वाला, मुबालिगे का सिगा है, सुपरलेटिव डिग्री है और यह सिर्फ अल्लाह की जात के साथ मखसूस है। इसके मुकाबले में रहीम में थोड़ी सी नरमी है कि रहम करने वाला, और यह रहीम वाली सिफत अल्लाह की भी है और इसका एक ना एक परतव, एक हिस्सा, छोटा सा हिस्सा अल्लाह ने बंदों में भी रखा, जिसके नतीजे में बंदे भी आपस में एक दूसरे के साथ रहम का, शफक्कत का, प्यार और मोहब्बत का मामला करते हैं। इसीलिए रहीम अगर किसी का है तो रहीम हो सकता है, अब्दुल रहीम का है तो बहुत अच्छा है, लेकिन रहमान कोई खास तौर पे बंदा नहीं हो सकता, वो सिर्फ अल्लाह के लिए मखसूस। रहमान अगर है तो अब्दुल रहमान होगा, वो रहमान नहीं होगा। ये एक छोटी सी वजाहत। यहाँ पर भी अल्लाह ताला ने फरमाया वलकद मनन्ना अला मूसा व हारून,
और हमने एहसान किया और उसको जतलाया मूसा और हारून अलैहिस्सलाम पर। क्या एहसान था अल्लाह का मूसा और हारून अलैहिस्सलाम पर? वनज्जैनाहुमा वकौमहुमा मिनल कर्बिल अज़ीम, हमने इन दोनों को और इन दोनों की कौम को एक जबरदस्त परेशानी से नजात दी। अब वो परेशानी क्या है, इसके पीछे एक बहुत बड़ा अरसा है, एक लंबा जमाना है जो गुजरा मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम पर। वो जमाना और वो अरसा है फिरौन का दौरे हुकूमत, जिसमें फिरौन बड़ा जालिम बादशाह था। उसकी खासियत ये थी कि वो लड़कों को जिंदा छोड़ दिया करता था और लड़कों को कत्ल कर दिया करता था और कौम को ऐसी अजियतें दिया करता था जो इंसानियत सोच। मेखों वाला कौम आपने सुना होगा, मेखों का एक खास अंदाज ये था कि वो आदमी को खड़ा कर देता था, उसके हाथ ऊपर उठाकर हाथों में कील ठोक दिए जाते थे, पैरों में कील ठोक दिए जाते थे ताकि आदमी हिलने ना पाए, और उसके बाद उसको ऐसी अजियतें दी जाती थी उसके जिस्म को, उसके मुख्तलिफ हिस्सों को, जो नाकाबिले बयान और नाकाबिले बर्दाश्त होती। फिर उसको तड़पा तड़पा के मारा जाता था, लोहे को आग में तपाकर उसके जिस्म पर दाग दिए जाते थे, लोहे की कंघियों से उसके जिस्म के सिक्के उधेड़े जाते थे, भूखे कुत्तों को उनके ऊपर छोड़ दिया जाता था। इस तरह की अजियतें फिरौन अपने कौम के लोगों को देता था। आज के तरक्याफ्ता जमाने में इंसानी हुकूक का दावा करने वाली कौमें भी अपने कैदियों और अपने दुश्मनों के साथ ये सब कुछ मजालिम रवा रखती हैं। आपने सुना और देखा होगा अखबारात में, खबरों में, वीडियो क्लिप्स में, इंटरनेट के ऊपर कि तालिबान और इराक के कैदियों को जब अमेरिका ने कैद किया तो उनके लिए एक मखसूस अजियत देने वाला कैदखाना बनाया गुआंतानामो में। वो दुनिया की बदतरीन जेल है जिसमें इंसानियत को लोगों को तकलीफ दी गई और ऐसी ऐसी तकलीफें दी गईं जो फिरौन के बारे में सिर्फ सुनी जाती थी, और बाद वाकयात और तकालीफ जो उनको दी गई हैं वो उससे भी ज्यादा है। फोटोज भी अखबारात में आए कि लोगों को एक दूसरे की टांगों के अंदर डाल के कस दिया गया कैदियों को, और फिर उनको हाथ पैर बांध कर उनके ऊपर भूखे कुत्तों को छोड़ दिया गया, और मुख्तलिफ किस्म की अजियतनाक सजाएं उन लोगों को दी गई, और दुनिया में वो इंसानी हकूक को पामाल करने वाली बदतरीन जेल है जिसको बंद करने के बारे में बहुत सारी मतालबात भी हुए लेकिन अभी तक वो अजियतों का सिलसिला जारी है। गर्ज ये कि जो कर्ब अजीम का यहाँ तस्करा है, फिरौन भी ऐसे कर्ब अजीम में अपनी कौम को मुब्तला रखा हुआ है, और लड़कों को जिंदा न रखने और लड़कियों को जिंदा रखने की वजह क्या थी कि फिरौन के जमाने में नजूमियों ने फिरौन को ये बात बताई थी कि आने वाले जमाने में तुम्हारी ममलिकत में एक ऐसा लड़का पैदा होगा जो तुम्हारी हुकूमत के लिए खतरा साबित होगा, जिसके नतीजे में तुम्हें हुकूमत और इख्तदार छोड़ना पड़ेगा। बादशाह हो या जमहूरियत के जमाने का हुक्मरान हो, कोई भी इख्तदार छोड़ने के लिए तैयार नहीं होता, और हर वो हरबा इस्तेमाल करना चाहता है जिससे उसका इख्तदार महफूज रहे, उसकी हुकूमत महफूज रहे। चुनांचे फिरौन ने भी यही किया, उसने मशवरा किया कि अगर कोई लड़का पैदा हो जिससे मेरी हुकूमत को खतरा है तो फिर मुझे क्या करना चाहिए। दरबारियों ने मशवरा दिया कि आइंदा हर लड़के को आप अभी से कत्ल कर दीजिए, जो लड़का पैदा होगा वही लड़के को आप कत्ल कर दीजिए। चुनांचे फिरौन ने हुक्मनामा जारी किया, ऑर्डर पास कर दिए गए कि अब पूरी ममलिकत मिस्र में कोई भी लड़का पैदा होगा तो उसको कत्ल कर दिया जाएगा। इस जमाने तक लड़कों को कत्ल किया जाता रहा, हजारों लड़के मूसा अलैहिस्सलाम के डर से फिरौन ने कत्ल कर दिए। फिर जमाना गुजरने के बाद दरबारियों ने सोचा कि सारे मर्द खत्म हो जाएंगे, लड़के खत्म हो जाएंगे, सिर्फ औरतें रह जाएंगी तो फिर हमारी नस्लें कैसे चलेंगी। और ये फिरौन के जमाने में भी दो कौमें आबाद थी, एक कौम खिब्ती कौम थी जो फिरौन की कौम थी, और दूसरी कौम जिसको हम माइनॉरिटी कह सकते हैं, अकलियती तबका था, वो बनी इसराइल का था, और मूसा अलैहिस्सलाम का ताल्लुक बनी इसराइल से था, और ये अकलियती तबका था, माइनॉरिटी थी। जो डर था फिरौन को वो बनी इसराइल के लड़कों से था,
इसलिए फिरौन बनी इसराइल के लड़कों को कत्ल किया करता था। जब एक जमाना गुजर गया, लड़के बहुत से कत्ल हो गए, तो लोगों ने मिल बैठ कर सोच विचार की और ये महसूस किया कि आइंदा जमाने में मर्द सारे खत्म हो जाएंगे, बनी इसराइल जो हमारी गुलाम कौम है, हम इनसे निचले काम लिया करते हैं, मेहनत मजदूरी का काम लिया करते हैं, अगर ये लोग खत्म हो गए तो हमारी साफ सफाई के मजदूरी का काम कौन करेगा, इसलिए कुछ ना कुछ इस हुक्म में तब्दीली लानी चाहिए। तब्दीली ये लाई गई कि एक साल लड़कों को कत्ल किया जाए और एक साल जिंदा छोड़ दिया जाए। चुनांचे एक साल लड़कों को छोड़ दिया जाने लगा, एक साल लड़कों को कत्ल किया जाने लगा। जब मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का वक्त आया तो अल्लाह की कुदरत का आप अंदाजा लगाइए कि अल्लाह अपनी कुदरत में किसी का मोहताज नहीं है, वो जो चाहे कर सकता है। इंतहाई नामसाइद हालात में वो कुछ काम अल्लाह अपने बंदों से ले लेता है, बल्कि अपने बंदों और अपने दुश्मनों से ले लेता है जो उनको समझ में भी नहीं आता। फिरौन ने तदबीर यह की कि जिस लड़के से मुझे खतरा है वो लड़का खत्म हो जाना चाहिए, उसके लिए हजारों लड़कों को कत्ल करता रहा। जब मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का वक्त आया तो लड़कों के कत्ल करने वाला साल था। मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए, उनकी वालदा को डर हुआ कि फिरौन के सिपाही आएंगे, मेरे बेटे को कत्ल कर देंगे, मैं क्या करूं, घबराने लगी। सूरह कसस में इसका तस्करा अल्लाह ने तफसील से किया है कि अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा को वही की कि ए उम्मे मूसा, अपने बच्चे को दूध पिलाइए और एक डब्बे में बंद करके आप दरिया में बहा दीजिए, जब बच्चे को दोबारा भूख लगेगी तो हम आपके लड़के को आपके गोद में वापस लौटाएंगे। ये अल्लाह का कानून है। हालात ऐसे हैं कि किसी के समझ में आने वाले नहीं। खुद मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा भी घबराई हुई, मगर अल्लाह का हुक्म है, बच्चे को दूध पिलाया, डब्बे में बंद करके दरिया में छोड़ दिया और मूसा अलैहिस्सलाम की बहन को कहा कि जाओ और देखो कि दरिया में ये डब्बा कहाँ तक जाता है। मूसा अलैहिस्सलाम की बहन फॉलो करने लगी, वो डब्बा बहते बहते फिरौन के बाग में निकला। वहां किसी तरह से फिरौन की बीवी जो थी हजरत आसिया, उनके हाथ को लगा। अल्लाह ने हजरत आसिया के दिल में मूसा अलैहिस्सलाम की मोहब्बत डाल दी और उन्होंने जाकर फिरौन से पहले ही सिफारिश कर दी, रिकमेंडेशन कर दिया कि ये बच्चा बहुत अच्छा है, मुझे पसंद है, हमको औलाद नहीं है और हम इसको अपना शहजादा बना लेना चाहते हैं। फिरौन घबराया हुआ था पहले से ही और अनकरीब वो चाहता था कि कोई भी बच्चा हमारी ममलिकत में इस साल जिंदा ना रहने पाए, लेकिन बीवी की मोहब्बत में फिरौन को मजबूर होना पड़ा कि मूसा अलैहिस्सलाम को न सिर्फ ये कि जिंदा छोड़े बल्कि उसको अपना शहजादा बनाए। ये अल्लाह की शान है कि दुश्मन के गोद में मूसा अलैहिस्सलाम को परवरिश कराने का इंतजाम कर रहे हैं। फिरौन चाहता है कि मूसा को कत्ल कर दें और अल्लाह चाहते हैं कि उसी मूसा को फिरौन के गोद में पालने लगाए। चुनांचे मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के दरबार में पहुंच गए। फिर अल्लाह ने फरमाया कि हमने मूसा अलैहिस्सलाम पर तमाम औरतों का दूध हराम कर दिया। अब मूसा अलैहिस्सलाम को भूख लगी, वो चिल्लाने लगे, रोने लगे, दरबार में हंगामा हुआ कि कोई औरत है जो मूसा अलैहिस्सलाम को दूध पिलाए। अब कई औरतों ने कोशिश की, मूसा अलैहिस्सलाम किसी औरत का दूध पीने के लिए तैयार थे। फिर सारी ममलिकत में ऐलान कर दिया गया कि जो कोई औरत मूसा अलैहिस्सलाम को दूध पिलाएगी, हमारे शहजादे को दूध पिलाएगी, वो हमारे दरबार में शाही एजाजात के साथ रहेगी। तो दरबार में जो मूसा अलैहिस्सलाम की बहन पहुंची हुई थी, उन्होंने कहा कि एक औरत है जिसको मैं बुलाती हूँ और मुझे उम्मीद है कि बच्चा उसका दूध पी लेगा। चुनांचे वो गई अपनी माँ को बुलाकर लेकर आई और वो तो मूसा अलैहिस्सलाम की माँ थी। मूसा अलैहिस्सलाम जैसे अपनी माँ के गोद में पहुंचे, दूध पीने लगे। अब सारे दरबार में खुशियां मनाई जाने लगी और मूसा अलैहिस्सलाम की माँ को ऑफर दिया गया कि आप हमारे दरबार की खास मेहमान हैं और हमारे शहजादे को दूध पिलाने वाली खातून हैं, आपको हमारे महल में रहना पड़ेगा। मूसा अलैहिस्सलाम की माँ ने कहा कि मैं तुम्हारे महल वहल में रहने वाली नहीं हूँ, मैं अपने घर में रहूंगी। तो फिर फिरौन ने कहा कि ठीक है, अपने घर में रह के बच्चे को दूध पिलाओ, लेकिन इस दूध पिलाने के लिए तुमको वजीफा दिया जाएगा। खुसूसी वजीफा मुकर्रर किया गया, मूसा अलैहिस्सलाम की माँ अपने बेटे को दूध पिला रही है और वजीफा फिरौन से हासिल कर रही है। ये एक इनाम था, बहुत बड़ा इनाम था
जिसकी तरफ इस आयत में इशारा किया गया, वलकद मनन्ना अला मूसा व हारून, हमने मूसा और हारून के ऊपर इतना बड़ा इनाम किया कि मूसा अलैहि सलाम को उनके दुश्मन के गोद में पालने का इंतजाम किया। फिर मूसा अलैहि सलाम बड़े हुए, उसके बाद क्या हुआ कि मूसा अलैहि सलाम की परवरिश इस तरह से हुई कि वो आम बच्चों के मुकाबले में उनकी ग्रोथ बहुत तेज होती थी, वो एक दिन में इतने बड़े हो जाते थे जैसे कोई बच्चा एक हफ्ते में बड़ा हो जाता है, इस तरह बड़ी तेजी से मूसा अलैहि सलाम बड़े होने लगे। अब जवानी की उम्र को पहुंचे और उसके बाद जब बाहर निकले तो एक जगह देखा कि दो आदमियों की लड़ाई हो रही है, दंगा फसाद होने को है, जैसे हमारे पास भी दंगे फसाद होते हैं, वहां पर भी मेजोरिटी माइनॉरिटी का झगड़ा था, एक खिप्ती शख्स एक बनी इसराइल के शख्स से लड़ रहा था, और मूसा अलैहि सलाम पहुंचे तो बनी इसराइल का आदमी मूसा अलैहि सलाम को मदद के लिए पुकारा कि देखो ये मुझे मार रहा है। तो मूसा अलैहि सलाम बनी इसराइल के आदमी की मदद करने के लिए आगे बढ़े और खिप्ती आदमी को एक पचकड़ या एक घूसा ऐसा रसीद किया कि एक ही फाइट में वो आदमी वहीं मर गया, दम तोड़ दिया, ठंडा हो गया। तो मूसा अलैहि सलाम भी वहां से निकल के भाग गए और वो आदमी जो था वो भी भाग गया। अब सारे शहर में हंगामा हुआ कि एक आदमी कत्ल कर दिया गया, फिरौन के हौम का एक आदमी कत्ल कर दिया गया, तो बहुत हंगामा हुआ, फिरौन ने हुक्मनामा जारी किया, वारंट जारी हुआ कि फौरी उस कातिल को पकड़ा जाए। एक दिन गुजर गया, दूसरा दिन आया, मूसा अलैहि सलाम फिर उस रास्ते पर निकले तो उसी मुकाम पर मूसा अलैहि सलाम की कौम का बनी इसराइल का वही शख्स जो कल एक आदमी से लड़ रहा था आज दूसरे आदमी से लड़ रहा है, उसने फिर से पुकारा मूसा अलैहि सलाम को मदद के लिए। तो मूसा अलैहि सलाम ने कहा कि तेरा काम क्या है, क्या रोज लड़ते ही रहता है ऐसे ही, कल ही एक आदमी से लड़ रहा था और मैं मारने से वो मर गया, आज भी क्या मेरे को फिर एक आदमी को मारने लगा था। ये बात मूसा अलैहि सलाम और उस आदमी के दरमियान में हो ही रही थी, वो जो तीसरा आदमी झगड़ा कर रहा था उसने जो दोनों की गुफ्तगू सुनी तो उसने कहा कि अच्छा कल जो आदमी को मारा गया है उसको मारने वाला कातिल ये मूसा है। भागा वहां से निकल के और ही फिरौन को इत्तला दी, फिरौन के दरबार से वारंट जारी हुआ मूसा अलैहि सलाम की गिरफ्तारी का और फिरौन के सिपाही मूसा अलैहि सलाम को गिरफ्तार करने के लिए निकले। लेकिन उसी दरबार में एक शख्स था मूसा अलैहि सलाम का हमदर्द, वो सिपाहियों से पहले निकल के भाग के मूसा अलैहि सलाम के पास आया और कहने लगा कि आपको गिरफ्तार किया जाने वाला है, हुक्म जारी हो चुका है, इसलिए आप फौरी यहां से निकल के भाग गए। मूसा अलैहि सलाम फौरी वहां से निकल के भागे, कहां जा रहे हैं क्या कर रहे हैं मूसा अलैहि सलाम को कुछ नहीं मालूम, बस आम के कपड़ों से जिधर समझ में आया उधर निकल के भागने लगे और किसी तरह से मिस्र के बाहर निकल गए और चलते चलते दो महीने का सफर तय करके मदियन पहुंचे। मदियन पहुंच के बहुत थके हारे भूखे प्यासे एक दरख्त के नीचे बैठ गए, वहां देखा कि कुआं है जहां पर लोग पानी भर रहे हैं, जानवरों को पानी पिला रहे हैं, लेकिन कुछ दूर पे दो लड़कियां खड़ी हुई हैं अपने जानवरों को लिए हुए, वो वहां जाकर अपने जानवरों को पानी नहीं पिला रही हैं। तो मूसा अलैहि सलाम उठकर गए और उस लड़कियों के जानवरों को पानी पिला दिया, उनको फारिग कर दिया और वो लड़कियां जल्दी से अपने घर पहुंच गई। जाकर उन्होंने अपने घर में जब अपने जानवरों को छोड़ दिया तो उनके जो वालिद थे वो बहुत बूढ़े थे, उनके वालिद ने पूछा कि आज इतना जल्दी पानी पिला के कैसे आ गए। तो लड़कियों ने मूसा अलैहि सलाम का सारा वाकया सुनाया और उनकी तारीफ भी की कि बड़ा अमानतदार नौजवान है, बड़ा ताकतवर और कवि भी है, हमारे पास कोई मर्द आदमी नहीं है, इसलिए आपको हमारा मशवरा है कि आप उस नौजवान को अपने पास मुलाजिम रख लें, नौकर रख लें। तो लड़कियों के जो वालिद थे वो असल में शुएब अलैहिस्सलाम, शुएब अलैहिस्सलाम ने एक लड़की को भेजा और कहा कि जाके उसको बुला के ले। वो लड़की आई, मूसा अलैहिस्सलाम को बुलाकर ले गई। फिर उसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम ने शुएब अलैहिस्सलाम से अपनी सारी दास्तान सुनाई। शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा कि आपको घबराने की जरूरत नहीं, फिरौन की जो ममलिकत है वो मिस्र के हद तक महदूद है, उसके सिपाही हमारे पास नहीं पहुंच सकते, यहाँ उसकी हुकूमत नहीं चलती, आपको कोई गिरफ्तार नहीं करेगा, आप इतना से यहाँ रहिए, ये दोनों लड़कियों में से एक लड़की से मैं आपका निकाह करता हूँ, मेहर के लिए कुछ है बाकी? मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरे पास मेहर के लिए कुछ नहीं है, मैं क्या दूंगा। तो उनके वालिद ने कहा, शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा कि ठीक है, मेहर के लिए कुछ नहीं है तो आपको मेहर में 8 साल तक के हमारे बाग में जाड़ों को पानी देने का काम करना पड़ेगा और अगर 10 साल कर लिए तो बहुत अच्छा है। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि ठीक है, मैं ये काम करने के लिए तैयार। चुनांचे 8-10 साल की मजदूरी के मेहर पर शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी बेटी का निकाह मूसा अलैहिस्सलाम से कर दिया।
मूसा अलैहिस्सलाम 8 साल नहीं 10 साल पूरे करने के बाद अपनी बीवी को लेकर वहां से निकले मदियन से, और जब वापस आ रहे हैं रात की तारीकी है, रात की तारीकी में अंधेरे में और कड़ाके की सर्दी में दूर एक आग दिखाई दी। मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी से कहा कि तुम यहाँ ठहरो, मैं आग लेकर आता हूँ। मूसा अलैहिस्सलाम गए आग लेने के लिए, तो वो आग पीछे हटी और दरख्त के ऊपर आग से आवाज आई कि ए मूसा, मैं अल्लाह, तुम्हारे हाथ में क्या है? मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि लकड़ी है। अल्लाह ताला ने कहा कि लकड़ी को जमीन पर डाल दो, लकड़ी जमीन पर डाल दी गई तो वो अजदहा बन गया। मूसा अलैहिस्सलाम डर के भागने लगे, अल्लाह ने हुक्म दिया कि पकड़ लो उसको, वो वापस लकड़ी बन जाएगी। मूसा अलैहिस्सलाम ने पकड़ लिया और उसके बाद वो लकड़ी बन गई। फिर अल्लाह ताला ने कहा कि अपना हाथ बगल में डाल के निकालो। मूसा अलैहिस्सलाम बगल में हाथ डाल के निकालने लगे तो उसमें से रोशनी निकलने लगी। ये दो मौजज़े अल्लाह ताला ने दिए, और मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि अब आप फिरौन के पास जाइए, वो बड़ा सरकश हो गया है, और उसको तौहीद की दावत दी। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह मियाँ, उसके आदमी को मारने के नतीजे में उसके फौज से गिरफ्तार होने से बचने के लिए तो मैं भागा था, अब मैं फिर जाऊंगा तो मुझे कत्ल कर देगा, मेरी बात का सुनेगा। फिर मूसा अलैहिस्सलाम की जबान में लुकुनत थी, हकलाते थे मूसा अलैहिस्सलाम, साफ बात नहीं कर सकते थे। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरी मदद के लिए मेरे भाई हारून को आप नबी बनाए। तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम की सिफारिश कबूल की, हारून अलैहिस्सलाम को भी नबी बना दिया गया। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने इसलिए भी कहा कि वो मेरे से अच्छी बात कर सकते हैं, उनकी जबान साफ है, बात करने का ढंग अच्छा है, इसलिए आप उनको मेरा साथी बना दीजिए। फिर दोनों को पैगंबर बनाकर अब अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि अब तुम दोनों जाओ, फिरौन से बात करो, उसको तौहीद की तालीम दो, तौहीद की दावत। तो यहां पर आयत में जो दोनों का तज़किरा है, वलकद मनन्ना मूसा व हारून, हमने मूसा और हारून पर इनाम किया, उन पर एहसान किया, वनज्जैनाहुमा व कौमहुमा मिनल कर्बिल अज़ीम, उन दोनों को और उन दोनों की कौम को हमने एक बड़ी आजमाइश से नजात दे दी, वनसरनाहुम फकानू हुमुल ग़ालिबीन, हमने उन दोनों की मदद की और उनको गालिब किया, वआतैनाहुमल किताबल मुस्तबीन, हमने उन दोनों को किताब दी यानी तौरात दी, वहदैनाहुमस सिरातल मुस्तकीम, और उन दोनों को सीधा रास्ता दिखाया, वतरकना अलैहिमा फिल आखिरीन, और इन दोनों की याद को हमने आइंदा आने वाले जमाने के लोगों में एक यादगार बना दिया। सलामुन अला मूसा व हारून, सलाम हो मूसा और हारून अलैहिस्सलाम पर, इन्ना कज़ालिका नज़्ज़िल मुहसिनीन, बेशक हम यूं बदला देते हैं नेकी करने वालों को, इन्नहुमा मिन इबादिनल मुमिनीन, बेशक ये दोनों भी हमारे मोमिन बंदों में से थे। यहां से मूसा और हारून अलैहिस्सलाम का जॉइंट तज़किरा है, दोनों का मिलाकर अल्लाह ने तज़किरा किया है। कौम को भी कहा कि ये दोनों की कौम, पैगंबरी को भी कहा कि ये दोनों की पैगंबरी, मदद करने को भी कहा कि ये दोनों की मदद की, हिदायत देने के लिए भी कहा कि दोनों को हिदायत दी, किताब देने के लिए भी कहा कि इन दोनों को किताब दी, फिरौन के पास भेजने के लिए भी कहा कि दोनों को हमने फिरौन के पास भेजा, निशानियां देने के लिए भी कहा कि दोनों को हमने निशानियां दी। इस तरह मूसा और हारून अलैहिस्सलाम को मिलाकर अल्लाह ताला ने तज़किरा किया, उन पर एहसान किया। ये दोनों गए फिरौन के पास, बातचीत हुई, बहुत दिनों तक दावत देते रहे, फिरौन नहीं मानता था। मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने मौजज़े दिखलाए, सांप का मौजज़ा दिखाया, हाथ का मौजज़ा दिखाया, लोगों ने कहा कि ये तो जादू है। फिर जादूगरों से मुकाबला कराया गया, फिरौन ने अपने जादूगरों को बुलाया, मूसा अलैहिस्सलाम का मुकाबला किया गया, जादूगर मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में हार गए। फिर मूसा अलैहिस्सलाम पर जादूगरों ने ईमान लाने का ऐलान किया, सब के सब जादूगर मूसा अलैहिस्सलाम के सामने सजदरेज हो गए और कहा कि हम मूसा और हारून के रब पर ईमान लाते हैं। फिरौन ने डराया, धमकाया और उनको दोनों जानिब के हाथ और पैर काट कर सूली पे चढ़ा के सख्त तरीन सजा दी, वो शहीद हो गए। इस जमाने तक की ये कश्मकश चलती रही। उसके बाद एक वक्त आया कि अल्लाह के हुक्म से मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को लेकर रात रात मिस्र से निकल गए। सुबह को जब फिरौन को पता चला कि बनी इसराइल को लेकर मूसा अलैहिस्सलाम जा चुके हैं, तो फिरौन ने अपने पूरे लाव लश्कर को, अपनी पूरी दौलत को, अपने पूरे फौज को और पूरी कैबिनेट को लेकर मूसा अलैहिस्सलाम का पीछा किया। सारा दरबार खाली हो गया, आगे मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को लेकर जा रहे हैं, पीछे फिरौन और उसकी फौज उनका पीछा कर रही है।
وقت یہ آیا کہ سامنے دریا آ گیا، سمندر آ گیا. موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے کہا کہ موسیٰ آج تو ہم پکڑے گئے، آپ نے ہمارے ساتھ یہ کیا کیا کہ آگے دریا ہے اور پیچھے فرعون کی فوج ہے، اب بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں ہے، نہ پلٹ کے بھاگ سکتے نہ آگے جا سکتے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا انما معی ربی سیہدین، میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ مجھے راستہ دکھائے گا. اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو وحی کی کہ آپ اپنی لکڑی کو، اپنے عصا کو دریا میں ماری. جیسے موسیٰ علیہ السلام نے عصا دریا میں ماری تو پانی کے اندر راستہ اس طرح سے بنا کہ پانی جو ادھر آ رہا تھا الٹا پلٹ کے ایسے پلٹ، ادھر کا پانی ایسے پلٹ گیا، دو طرف پانی کے پہاڑ بن گئے، دریا کے درمیان میں راستہ بن گیا. موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر دریا کے اندر جانے لگے. فرعون دیکھتا رہ گیا، اس نے کہا کہ اچھا انہوں نے اپنے جادو کے زور سے دریا میں راستہ بنا لیا. اب موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر دریا کے بیچوں بیچ آئے. فرعون نے کہا کہ میں بھی اپنی فوج کو دریا میں ڈال دوں. فرعون نے اپنی فوج کو دریا میں ڈال دیا. موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر آگے نکل چکے تھے، وہ دریا کو پار کر کے جیسے اس کنارے پر نکلے، ابھی فرعون اور اس کی فوج دریا کے درمیان میں تھی، اللہ نے دریا کو بہ جانے کا حکم دیا. دریا پورے زور اور پورے پریشر کے ساتھ جب بہنے لگا تو فرعون اور اس کی ساری فوج دریا کے اندر بہ گئی. اس طرح سے فرعون کو اللہ تعالیٰ نے ہرس کر دیا. وَنَصَرْنَاهُمْ فَكَانُوا هُمُ الْغَالِبِينَ، اللہ نے فرمایا کہ ہم نے ان دونوں کو مدد کی اور ان کو غالب کر دیا. اس طرح سے بنی اسرائیل غالب ہوئے، فرعون ہلاک ہو گیا. یہ ایک بہت بڑا انعام تھا موسیٰ اور ہارون علیہ السلام اور ان کی قوم کے اوپر. اس زمانے کا ظالم بادشاہ، لڑکوں کو قتل کرنے والا، لڑکیوں کو زندہ چھوڑنے والا، میخوں والی سزا دینے والا، بدترین سزائیں دینے والا فرعون، جس سے ساری قوم بیزار تھی، اللہ تعالیٰ نے اس کو ہلاک کر کے موسیٰ اور ہارون علیہ السلام اور ان کی قوم کے اوپر بڑا احسان کیا. یہ واقعے کا اشارہ اس آیت کے اندر ہے، اور فرمایا کہ وَنَجَّيْنَاهُمَا وَقَوْمَهُمَا مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ، ایک بدترین کرب آمیز دور اور کرب آمیز زمانے سے فرعون سے موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کو اور ان کی قوم کو اللہ نے نجات دے دی. اس طرف ان آیات میں اشارہ، ان آیات میں تو بہت مختصر ہے، بیک گراؤنڈ اور پس منظر کی بڑی تفصیلات ایک حد تک میں نے آپ کے سامنے بیان کر دی ہے. بہت سے واقعات ہیں پورے قرآن مجید میں، جس قوم اور جس پیغمبر کا سب سے زیادہ تذکرہ ملتا ہے وہ موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل. ہر جگہ ہم کو بنی اسرائیل اور موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ ملتا ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے اور بنی اسرائیل کی قوم کے حالات ایک جیسے ہوں گے. جس طرح سے بنی اسرائیل میں سے کسی شخص نے کوئی بھی قسم کا گناہ کیا ہوگا، میری امت میں بھی ایسے گناہگار پیدا ہوں گے. اور بنی اسرائیل کے 72 فرقے تھے، میری امت کے 73 فرقے ہوں گے، لیکن ایک ہی فرقہ ہوگا جو نجات پانے والا ہوگا، اور 72 فرقے جہنمی ہوں گے. کیونکہ یہ امت بنی اسرائیل سے بڑی مماثلت رکھتی ہے، بڑی سملیرٹی رکھتی ہے. امت محمدیہ اور بنی اسرائیل کے حالات بڑے ملتے جلتے ہیں ایک دوسرے سے، اس لیے قرآن مجید میں بنی اسرائیل کے حالات کو بڑی تفصیل سے ذکر کیا گیا ہے، تاکہ امت محمدیہ ان حالات کو پڑھ کر عبرت حاصل کرے اور گمراہی کے راستوں کو چھوڑ کر نیکی اور ہدایت کا راستہ اختیار کرے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن مجید کے پڑھنے، سمجھ میں، عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله.